बहुत से लोग ये शिकायत करते रहते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि गले में बलगम जमा हुआ है, छाती में बलगम जमा हुआ है, वो बाहर नहीं निकल रहा है। वो खांसते रहते हैं, कई बार तो खांसते खांसते खून भी आ जाता है, पर बलगम बाहर नहीं आता। एक आसान सा काम आपको करना है। चाय तो आप पीते ही होंगे, आपको दिन में 2 से 3 बार चाय पीनी है, पर यह चाय थोड़ी अलग है। करना क्या है, आपको 1 गिलास पानी में लगभग आधा इंची के करीब अदरक का टुकड़ा कूट कर डालना है और उसे उबालते रहिए जब तक कि पानी 1 कप ना रह जाए। अब इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद 2-3 बूंद आपको नींबू का रस इसके अंदर डालना है और लगभग आधा चम्मच शहद। इसे अच्छे से मिलाकर